बहुत सारे बच्चों को कंफ्यूजन रहती है कि एक दिन में एक मसल ट्रेन करना चाहिए या 2 मसल्स बार ट्रेन करना चाहिए या 3 करना चाहिए। तो मैं ये कहना चाह रहा हूं कि आपकी बॉडी वेट क्या है, आपकी बॉडी में फैट परसेंट कितनी है और आपकी गोल क्या है, तो उस पर सारी चीज डिपेंड करती है। ठीक है, एक दिन में आप एक मसल भी ट्रेन कर सकते हो, एक दिन में दो भी कर सकते हो और एक दिन में 3 भी कर सकते हो। बट आपकी गोल क्या है, आपकी बॉडी वेट कितनी है और आपकी वर्कआउट इंटेंसिटी जो होती है वो क्या है, तो उसकी जाने बगैर मैं नहीं बोल सकता। बट हाँ, मैं एक चीज बोलूंगा, जो लड़के सिंगल बॉडी के होते हैं, मान लो कि ये 50 किलो, 60 किलो, 55 किलो, 65 किलो तक के अंदर होते हैं, 70 किलो के अंदर होते हैं, अगर अपनी मसल्स मास ऐड करना चाहते हैं तो मैं बोलूंगा कि सिंगल प्रोग्राम करें और इंटेंसिटी, हाई इंटेंसिटी पे सिंगल प्रोग्राम करें, मसल्स मास उसी में ग्रोथ होने वाली है ना। और डबल प्रोग्राम करना है आपको, रेस्ट पीरियड कितना होना चाहिए, कितना नहीं होना चाहिए, आप सिंगल प्रोग्राम करेंगे, हाई इंटेंसिटी में वर्कआउट कर सकते हैं। उसमें क्या होगा आपकी कि एक सेट किए, 10 रिपीटेशन, 12 रिपीटेशन किए, एकदम हैवी वर्कआउट, तो उसमें आप 1 मिनट का रेस्ट ले सकते हो। बट यही अगर आप डबल प्रोग्राम कर रहे हो, तो 2 मसल्स पार्ट को ट्रेन कर रहे हो, तो उसमें आप 1 मिनट का रेस्ट नहीं ले सकते हो। उसमें आपको रेस्ट पीरियड जो कम होगा, क्योंकि आपकी बॉडी वेट परसेंट क्या है क्या नहीं, जब तक नहीं जानूंगा तब तक मैं नहीं बता सकता हूँ।